لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فقال الله تعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج کے اس نشست کی ناظمہ کا, سامعات میں موجود بزرگوں کا اور میری بہنوں کا میں اسلامی طریقے سے استقبال کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جس کا معنی ہے آپ سب پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سلامتی, رحمتیں اور برکتیں ہوں. میرے آج کے اس درس قرآن کا موضوع ہے سورج کی قسم. سب سے پہلے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ نے پھر سے ہم کو قرآن پر غور و فکر کرنے کا موقع عطا کیا ہے, اور اللہ سے دعا کرنا چاہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس درس قرآن کے دوران اگر کوئی ایک ایسی بات میری زبان سے نکلے, کوئی ایسی گفتگو ہو جائے کہ اگرچہ وہ رائی کے دانے کے برابر کیوں نہ ہو, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ ہم سے ناراض ہو جائیں, مجھ سے ناراض ہو جائیں, تو اللہ مجھے معاف فرما دیجئے, اور سننے والوں پر اس کا رائی کے دانے کے برابر بھی اثر نہ چھوڑیے, اور اے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو ہماری موت تک اس قرآن سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائیے. آمین یا رب العالمین. آج کے درس قرآن کا عنوان ہے سورج کی قسم. یہ عنوان قرآن کے ایک مخصوص سورے پر مبنی ہے. یہ وہ قرآن کا سورہ ہے جس میں جملہ 15 آیتیں آئی ہیں, 15 آیات, 15 آیات اس میں موجود ہیں. یہ وہ سورہ ہے جو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے میں نازل ہوا. یہ وہ سورہ ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالی ہم انسانوں کو کئی چیزوں کی قسم کھانے کے بعد انسانوں کو ہماری زندگی کی یہ بڑی اہم اصلیت بتا رہے ہیں, وہ اصلیت جس کے اوپر ہمارے لیے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہوتا ہے. اور جس سورے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اتنی اہم باتیں بتا رہے ہیں وہ ہے سورہ شمس, قرآن کا 91 نمبر والا سورہ, 91 نمبر والا سورہ, سورہ شمس. ہو سکتا ہے ہماری جو چھوٹی بہنیں ہیں, بھائی ہیں, ہماری اولاد ہے, یا ہو سکتا ہے ہم کو خود یہ سورہ شمس یاد ہو, اور اگر یاد نہیں ہے تو انشاءاللہ اس کو ہم یاد کر لیں گے, حفظ کر لیں گے, اور اپنی نمازوں میں اور اپنی گفتگو میں انشاءاللہ اس پر تدبر اور غور کریں گے انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس سورے میں, آپ غور کریں گے, چھوٹا سا سورہ ہے, 15 آیات اس میں ہیں. 15 آیات کا مطلب کیا ہوتا ہے ہم جانتے ہیں کہ اس سورے میں, یعنی جو 15 آیتیں ہیں, یہ 15 نشانیاں ہیں اللہ کی طرف سے. ایک ایک آیت پر آپ غور کریں گے آپ کی عمر ختم ہو جائے گی, لیکن آیت پر جو غور کرنے کا سلسلہ ہے وہ ختم نہیں ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سورہ شمس میں کہتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنہار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها. چھ آیتیں میں نے پڑھی ابھی. اللہ سبحانہ وتعالی ان چھ آیتوں میں اللہ کی چھ مخلوقات کی قسم کھا رہے ہیں. والشمس وضحاها, قسم ہے سورج کی اور اس کی اس روشنی کی. والقمر اذا تلاها, قسم ہے چاند کی اور جو سورج کو فالو کرتی ہے, سورج کے پیچھے یہ چاند آتا ہے. والنہار اذا جلاها, قسم ہے دن کی جب وہ آ جاتا ہے, پھیل جاتا ہے, اس کی روشنی دن, سورج کی روشنی دن میں پھیل جاتی ہے. واللیل اذا یغشاها, قسم ہے رات کی جب وہ چھا جاتی ہے. اب یہی واللیل اذا یغشا آپ کو سورہ نمبر 92 آئے گا آپ کو, ماشاء اللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان چار آیتوں میں چار چیزوں کی قسم کھائی ہے, سورج, چاند, دن, رات, اور پانچویں اور چھٹی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا قسم کھائی, والسماء وما بناها, قسم ہے اس آسمان کی اور جو اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے. والارض وما طحاها, قسم ہے زمین کی جسے اللہ نے اس کو پھیلا دیا ہے. اب غور کیجئے ان چھ چیزوں کے بارے میں, جو بڑی بڑی مخلوقات ہیں اللہ کی جو ہم استعمال کرتے ہیں مفت میں, ہم کو اس کے لیے کچھ پیسے پے نہیں کرنا ہوتا, ایک معمولی الیکٹریسٹی کے بلس ہم پے کر رہے ہیں. یہ سورج چاند کا بل کون پے کرے گا؟ ہم اس کا بل پے نہیں کرتے. ہم نے اللہ نے کیا کہا قرآن میں کہ سورج, یہ جو آسمان, زمین اور جو کچھ ان دونوں کے بیچ میں ہے اللہ نے تم انسانوں کے لیے پیدا کیا ہے, اللہ نے ہم کو یہ دولت دی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ حج کی آیت نمبر 18 میں کہا ہے کہ جو کچھ آسمان, زمین اور جو کچھ ان دونوں کے بیچ میں ہے اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ کو سجدہ کرتے ہیں.
और अल्लाह सुभान ताला ने कहा कि अगर तुम गिनने बैठ जाओ जो जो नेमतें अल्लाह ने तुमको दी है, क्या तुम गिन सकते हो? अल्लाह ने कहा कि तुम इसको गिन नहीं सकते, और बेशक इंसान अपने आप पर जुल्म करने वाला और नाशुकरा है। तो इन आयतों से हमको एक जो मिलता है, जुज़ या एक जिसमें हमको समझ में आता है, खुलासा मिलता है, ये है कि इतनी बड़ी बड़ी चीजें जो है, जो सूरज है जिसका टेम्परेचर तकरीबन 25 मिलियन डिग्री फारेनहाइट है, वो जो चांद है जिसका 250 डिग्री फारेनहाइट है, और अगर सूरज की धूप, सूरज की रोशनी चांद पर नहीं पड़ती तो -250 हो जाता है, यानी एकदम ठंडा हो जाता है, एकदम गर्म भी हो जाता है। इतनी बड़ी बड़ी चीजें हैं, सूरज, चांद, ये दिन और रात जिसके ऊपर हमारी पूरी जिंदगी अब डिपेंड हो रही है, निर्भर है। फिर आसमान, जमीन ले लीजिए, ये पूरी चीजें जो हाई मैग्नीट्यूड की चीजें हैं, ये चीजें अल्लाह की इबादत करती हैं। और इन छह चीजों के कसम खाने के बाद आप गौर कीजिए, अल्लाह सुभान व तआला ने किस चीज की कसम खाई? इंसान की तरफ अल्लाह सुभान व तआला ने तवज्जो की और कहा, वह नफ्सियों व मा सवाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वा। कसम है नफ्स की, और जिस नफ्स को अल्लाह ने दुरुस्त किया, और ये नफ्स को अल्लाह ने इल्हाम किया, अल्लाह ने सिखाया है। दो चीजें, आपकी नफ्स है, मेरी नफ्स है, हम सबकी नफ्स है, हमारी ये जो डिजायर है, हमारी ये जो मर्जी है, जो मर्जी है, ये जो नफ्स है, इसके बारे में अल्लाह ने कहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वा। ये वही आयत है जिसे मैंने दर्स को शुरू किया था। अल्लाह ने कहा कि नफ्स को अल्लाह ने फुजूर और तक्वा सिखा दिया। फुजूर और तक्वा अल्लाह ने नफ्स में रख दिया। फुजूर क्या है? बुराई। तखवा क्या है? अच्छाई, अच्छे काम करना। फुजूर क्या है? बुरे काम करना। एकदम एक हम मोटे मानों में अगर उसको समझेंगे तो यही होगा। तो कुरान की इन आयतों पर अगर हम गौर करेंगे मेरी बहनों, तो समझ में ये आएगा कि अल्लाह सुभान व तआला ने पहली छह आयतों में जो कसम खाई है, सूरज, चांद, दो चीजें हो गई, दिन, रात, दो चीजें हो गई, आसमान और जमीन, दो चीजें हो गई, जुमला छह चीजें हो गई। तो जिस तरह देखिए कुरान पर हमको कैसे गौर करना चाहिए, सूरज है तो चांद की रोशनी बेकार, चांद नहीं होगा, चांद है तो सूरज की रोशनी नहीं, दिन है तो रात नहीं, रात है तो दिन नहीं। देखिए चीजें हो सकता है, ये तो कोई जनरल नॉलेज का भी क्वेश्चन नहीं है, हम सबको मालूम है ये। आसमान की जगह जमीन नहीं, जमीन की जगह आसमान नहीं। जिस तरह ये दो मुतजाद चीजें हैं, दो ऑपोजिट चीजें हैं, सूरज चांद ऑपोजिट्स हैं, रात और दिन ऑपोजिट्स हैं, आसमान और जमीन ऑपोजिट्स हैं, ये जो दो मुतजाद है चीजें, अल्लाह सुभान व तआला हमको ये पैगाम दे रहे हैं, जिस तरह सूरज चांद मुतजाद है, रात दिन मुतजाद है, ऑपोजिट्स हैं, सूरज और चांद यानी जो जमीन आसमान या ऑपोजिट्स हैं, तो वैसे ही अल्लाह ने जो नफ्स तुमको दी है, इसमें दो ऑपोजिट्स एक जगह नहीं रह सकते। या तो अच्छाई हमारी नफ्स में रहेगी या बुराई रहेगी, दो चीजें एक साथ नहीं आ सकती। जब दिन चल रहा है कि आप कहते हैं कि रात है, रात थोड़ी है, इसमें दिन ज्यादा है, कहेंगे क्या? सूरज की आप चांद को देखकर कहेंगे नहीं, चांद थोड़ा है, सूरज ज्यादा है, ऐसी बातें कोई भी नहीं कहेगा, ऐसे लोगों को सीधा हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। तो जिस तरह दो ऑपोजिट चीजें एक जगह नहीं हो सकती, इस बात को समझ जाइए कि अल्लाह ने जो नफ्स हमको दी है, हमारी जो मर्जी हमको दी है, सही और गलत में फर्क करने की चीज अल्लाह ने जो दे दी है, सही और गलत रास्ता अल्लाह ने जो दिखा दिया, या तो हम सही रास्ते पर हैं या तो हम गलत रास्ते पर, अल्लाह हमारी हिफाजत करे। अल्लाह ने क्या कहा इससे पहले के सूरे में, हमने सूरे बलद में क्या पढ़ा, आयत नंबर 10 में, वहदैनाहु नजदैन, अल्लाह ने तुमको दो रास्ते दिखा दिए, एक सही रास्ता, एक गलत रास्ता। तो अब इंसान को अल्लाह ने इख्तियार दिया है कि वो कौन से रास्ते को चुन ले, सही रास्ते को चुन ले या गलत रास्ते को चुन ले। अब हम कुरान पर जब गौर करते हैं, आप सोचिए कि जिस वक्त कुरान नाजिल हो रहा था, कौन कौन मौजूद थे? हमारे सहाबा मौजूद थे, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, बीबी सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, हमारी माँ खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा, ये तमाम सहाबा और सहाबियात मौजूद हैं। जैसे ही कुरान की आयत नाजिल होती, क्या कहते? समिअना व अताना, हमने सुना, हम इसकी इताअत करेंगे। क्यों? अगर मगर नहीं, सिर्फ इताअत करेंगे। और यही कुरान जब नाजिल हो रहा था, उस वक्त कौन से अल्लाह के दूसरी किस्म के बंदे मौजूद थे? अबू जहल मौजूद है, अबू तालिब मौजूद है। आप गौर कीजिए, अबू तालिब, जब जंगे बदर का मौका था, अबू तालिब के साथ 1000 का तकरीबन लश्कर मौजूद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तकरीबन 313 हमारे सहाबा मौजूद हैं। ये जो सबसे अहम तरीन जंग है इस्लाम में, इस जंग में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ करते हैं, अबू जहल भी अल्लाह से दुआ करता है। आप जानते हैं अबू जहल ने दुआ क्या की? अबू जहल ने कहा, अल्लाहुम्मा, ए मेरे अल्लाह, 360 बुत का, जो मक्के में जो बुत तराशे हुए रखे हुए हैं, उसका भी वसीला नहीं लिया। क्या कहा? ए मेरे अल्लाह, अगर ये नबी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर हैं, तो हम पर पत्थरों की बारिश बरसाइए या हम पर कोई दर्दनाक अजाब डाल दीजिए। फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वा, अल्लाह ने सही और गलत की तमीज बता दी है, लेकिन ये दुआ कैसी मांगी? देखिए, अगर वो हक पर है तो हम पर पत्थरों की बारिश बरसा दीजिए।
ये भी तो दुआ कर सकता था, ए अल्लाह सुभान ताला मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। अगर वो हक पर है यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक पर है तो मुझे हक कबूल करने की तौफीक अता फरमाइए, ये दुआ भी कर सकते थे। दुआ क्या की, तकब्बुर, अना, नहीं मैं गलत नहीं हो सकता, ये दुआ कर ली जंगे बदर में। कहा जाता है कि जब अबू जहल से पूछा गया कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहते हो, इनके बारे में, इनके बारे में राय क्या है, ओपिनियन बड़ा है हमारे पास, अबू जहल ने कहा कि हक पर है। क्या कहा, गलत है नहीं कहा, हक पर है। लोगों ने पूछा कि तुम मानते क्यों नहीं। अब अबू जहल का आप एक्सप्लेनेशन सुनिए क्या कहा उसने। अबू जहल ने कहा कि देखो, एक बड़े जमाने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे खानदान में एक मुकाबला चल रहा है, नस्लों से एक मुकाबला चल रहा है। अगर उनके यहां एक पहलवान पैदा होता है, हम भी यहां हमारे यहां पहलवान पैदा करते ताकि मुकाबला बराबर का हो। अगर उनके यहां एक घोड़ा है, बड़ा ताकतवर घोड़ा है, तो हम भी फौरी एक घोड़ा तैयार कर लेते ताकि बराबरी हो जाए, मुकाबला होना चाहिए, हमको पीछे नहीं हटना किसी मसले में। आज तक हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के मुकाबले में बराबर बराबर हैं। लेकिन जैसे ही यह मालूम हुआ कि आप यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने रसूल बनाकर भेज दिया, नबुवत दे दी, हम नबुवत कहां से लेकर आए, हमको तो वह नबुवत नहीं मिल सकती, आखिरी नबी खातमुन नबीयीन है। तो ये लिहाजा अब बराबरी का मसला है, हमको तो नबुवत नहीं मिल सकती, लिहाजा उन पर ईमान तो नहीं लाएंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाएंगे। सरकशी, अना, तकब्बुर। तो देखिए आज भी हमारे माहौल में आप देख लीजिए, हमसे कोई उम्र में छोटा हो, हमसे उम्र में कोई बड़ा हो, या हमसे कोई बराबर वाला ही सही क्यों ना हो, अगर हमको कोई कुरान की दावत दे दिए, हमको कोई कुरान की आयत सुनाकर कह दिया कि देखो आप जो कर रही है वो गलत है, कुरान में अल्लाह ने ये बात कही है, हदीस बता दी, कुरान से कहा कि देखो हिजाब करना है, तुम नहीं करती, आप हिजाब कर लिया करो, मेरी बहन कर लो हिजाब, वो मुझे कही, मेरे सामने की बच्ची मुझे कहेगी हिजाब करने के लिए। बिदत, हमारे अगर खानदान में कहीं कुछ बिदत होती है, कहीं क्या, हर खानदान में कहीं ना कहीं हो ही रहा होगा, आप देखेंगे बिदतों से रोकने की कोशिश करेंगे तो क्या कहेंगे, बिदत से अगर कोई फुला शख्स बोलेगा तो शायद रुकने के इम्कान है, ये फुला बच्ची मुझे नहीं बोलेगी, ये फुला लड़का मुझे नहीं बोलना चाहिए। तो ये अबू जहल का किस्सा हो गया। तो अल्लाह ने क्या कहा, अलहमा फजूर हुआ तकवा, तकवा और फजूर दो भी चीजें अल्लाह ने इंसान को सिखा दी। इसका दूसरा मसला, एक दूसरा पहलू देखिए, अबू तालिब कितनी मदद नहीं की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, लेकिन इस्लाम कबूल किया नहीं किया, मर्दुल मौत में है, मरने के करीब है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक कोशिश करते हैं कि मेरे प्यारे चाचा इस्लाम कबूल करने, ईमान ला लें, कहते हैं ए मेरे चाचा, ए मेरे प्यारे चाचा, कान में ही सही कलमा पढ़ दीजिए। क्या कहा अबू तालिब ने, अब देखिए एक तरफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत उस वक्त तक दे रहे हैं, दूसरी तरफ बिरादरी के पूरे लोग मौजूद हैं, देख रहे हैं आप करेंगे क्या मरने से पहले। अबू तालिब ने क्या कहा आप जानते हैं, अबू तालिब ने कहा कि अल्लाह की कसम है मेरा भतीजा 100% हक पर है, लेकिन देखिए लेकिन बड़ा खतरनाक होता है, लेकिन अगर मुझे मेरी बिरादरी में बदनामी का डरना होता तो मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाला सबसे पहला होता। मैं ये नहीं चाहता, किसने कहा, अबू तालिब ने कहा, मैं ये नहीं चाहता कि मैं ऐसी मौत मरूं जहां मैं बदनाम हो जाऊं, लोग मुझसे कहें कि देखो बुढ़ापे तक आया, बाप दादा के दीन पर था, अब मरा तो देखो नए दीन पर मर गया, तो ये बदनामी का डर मुझे था, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे। आज हमारे हालात को देख लीजिए, अबू तालिब तो गैर मुस्लिम थे, हम मुसलमान ये अल्फाज अदा करते हैं, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे। शादी ब्याह के मसले हो, हिजाब का मसला हो, निकाह का मसला हो, तलाक का मसला हो, बेवा से निकाह करने का मसला हो, दूसरी तीसरी चौथी शादी का मसला हो, हिजाब का हो, अलग अलग आप पहलू से गौर करके देख लीजिए, अगर हमारे यहाँ घर में निकाह होता है और अगर हम शादी की दावत, निकाह की दावत कोई फंक्शन हॉल में नहीं देते, क्या हो जाएगा, तमाम रिश्तेदारों से एक तूफानी बहस शुरू हो जाएगी कि दावत क्यों नहीं दी, क्या कहेंगे लोग, शायद बच्ची में कोई ऐप था, शायद पहले का चक्कर था, नऊज बिल्ला। तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को बहुत बुरी तरीके से इन तमाम चीजों में लपेटे हुए हैं, क्या बोलकर, लोग क्या कहेंगे, दीन का काम करिए नहीं, लोग बदनाम कर देंगे, लोग क्या कहेंगे, हर हिसाब से देखिए। तो यही बात अल्लाह ने कुरान में कही, क्या कहा, फअल्हमह फुजूरहा वतक्वाह। इसी एतबार से अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह निसा की आयत नंबर 115 में क्या कहा, जो कोई मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत करेंगे, रसूल ने एक रास्ता दिखा दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कैसा रास्ता है, खुतबे मसनूना में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, जिस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खौल से मैंने अपने दर्स को शुरू किया, क्या कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ। सबसे बेहतरीन कलाम ये अल्लाह का, अल्लाह की किताब है, और सबसे प्यारी हिदायत और वो वाहिद हिदायत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत, ये हम बात जानते हैं। अल्लाह ने कुरान में कहा कि जो कोई मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते से अलग कोई रास्ता अपनाएंगे, उसी रास्ते से अल्लाह जहन्नम में डाल देंगे। ये आज कैसे हो रहा है आप देख लीजिए,
फजूर कहाँ है, तकवा कहाँ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंसान जब सुबह को उठता है, देखिए हम सब सुबह जब उठते हैं, इस बात पर गौर कीजिए, इंसान जब सुबह उठता है अल्लाह ने इख्तियार दे दिया सही और गलत के दरमियान, सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक जिस इंसान ने अपनी सही सलाहियतों को इस्तेमाल किया, नेकी वाली सलाहियतों को इस्तेमाल किया, उसने अपने आप को जन्नत का मुस्तहक बना लिया। और जिस शख्स ने सुबह को उठा और रात को सोने तक उसने तमाम बुराइयां की जो उसको सलाहियत अल्लाह ने दे दी, टैलेंट होता है, हर एक तरह के टैलेंट होता है, हम टैलेंट पेप न्यूज में देखते हैं, हम टैलेंट टीवी में देखते हैं, गाने बजाने के प्रोग्राम्स हम देखते हैं, 4 साल 14 साल 20 साल के बच्चे जब परफॉर्म करते हैं, गाने गाते हैं, इंडिया हैज गॉट टैलेंट, द वर्ल्ड हैज गॉट टैलेंट, टैलेंट है हमारे पास, बच्ची क्या गाना गाई, वो पिक्चर का क्या गाना गाई, टैलेंट है ये, हम इसको देखते हैं। देखिए हम वहां ठहर कर नहीं गा रहे हैं, लेकिन बराबर तो हो गए, आप देख रहे हैं अपने घर में, आपके पड़ोसियों को सुना रहे हैं कि देखो हम ये देख रहे हैं, ये गाना बजाना देख रहे हैं, ये पिक्चरें देख रहे हैं, ये बेहया वाली जो हीरोइंस होती हैं, हीरोज होते हैं, जो गंदगी कर रहे हैं स्क्रीन पर, हम अपने माँ बाप के साथ बैठकर देखते हैं, तो हम क्या देख रहे हैं, टैलेंट है ये, हमको बता दिया गया कि दुनिया में टैलेंट है। तो ये टैलेंट असल क्या है, अल्लाह की तरफ से टैलेंट का वर्ड जब आएगा आप समझ जाइए, टैलेंट किसको कहा अल्लाह ने, बुराई करने का भी टैलेंट अल्लाह ने दिया है, अच्छाई करने का भी दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपनी टैलेंट को, इस सलाहियत को इस्तेमाल करता है, अच्छी सलाहियत को इस्तेमाल करता है, जन्नत का मुस्तहिक हो गया, बुराई वाली सलाहियत को इस्तेमाल करता है, दोजख को अपना मुस्तहिक बना लिया। मेरी बहनों सोचिए, हम जब आपस में बैठते हैं हमारे डिस्कशंस क्या होते हैं, आमतौर पर थोड़ी उम्र वाली औरतों में, खवातीन में, क्या पकाए, क्या खाया आपने, कौन सी दावत में गए, क्या आपने ज्वेलरी खरीदी, ये एक बिल्कुल ही आम हमारे डिस्कशंस होते हैं। आप जानते हैं सहाबा के डिस्कशंस कैसे होते थे, सहाबा में मौजूद कौन है, सोहबत किसकी मिल रही है, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो ऐसी सोहबत वाली चीजें अपने घरों में हमको पैदा करना चाहिए। हम जब अपनी औलाद से बात कर रहे हैं, हमारे माँ बाप से बात कर रहे हैं, हमारे बड़ों से बात कर रहे हैं, बुजुर्गों से बात कर रहे हैं, छोटों से बात कर रहे हैं, कैसी गुफ्तगू है, देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा सहाबा से, तुम्हें से कौन है जो आज रोजा है, क्या पूछा, तुम्हें से कौन है जो आज रोजा है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हें से कौन है जिसने आज सदका दिया है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हें से कौन है जिसने एक मरीज की मिजाज पुरसी की। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जनाजे की नमाज में कौन शिरकत किया आज, दुआओं में भाई के कौन शामिल हुए, जो मर चुके हैं मैयत के लिए दुआओं में कौन शामिल हुए। अल्लाह के रसूल के प्यारे सहाबी अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम में से किसने ये नेकी की, फुला नेकी की। रावी कहते हैं जो नेकी का जिक्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते अना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मफहूम हदीस का यह है कि जिस शख्स में एक दिन में इतनी सारी सलाहियतें मौजूद हैं, नेकियां इतनी सारी कर ली, उनके लिए जन्नत की बशारत है। दूसरी हदीस में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जन्नत के जो 8 दरवाजे हैं, गेट्स हैं, जो इंसान रोजे रखेगा रोजे की गेट से, रोजे के दरवाजे से दाखिल हो जाएगा। जो इंसान नमाजें पढ़ता है खूब सारी, अल्लाह की खूब इबादत करता है, पाबंदी से वक्त पर नमाज पढ़ता है, वो शख्स नमाज के दरवाजे से जन्नत में दाखिल हो जाएगा। जिसने ज़कात दी, ज़कात के दरवाजे से दाखिल हो जाएगा। प्यारे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो शख्स तो फला पा चुका, वो शख्स तो कामयाब हो गया जिसको अल्लाह ने इन तमाम दरवाजों से जाने की इजाजत दे दी, दाखिल होने की इजाजत दे दी। देखिए फार साइटेडनेस इसको कहते हैं, एक दरवाजा नहीं, पूरे दरवाजों से जाने की किसी को इजाजत मिल जाए तो वो तो कामयाब हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं उम्मीद रखता हूं कि तुमको अल्लाह ये मौका दे देंगे। क्यों, पिछली हदीस में क्या पढ़ा हमने, क्या सुना हमने, जो नेकी का जिक्र करो, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते कि अना या रसूलुल्लाह। तो मेरी बहनों, हमारी जिंदगी में हमको ये मुहासिबा करना है, हमारी औलाद हमसे कोई सवाल कर ले, हम औलाद से सवाल करें, एक नेकी के बारे में पूछ ले, क्या आपने गैर मुसलमान को इस्लाम की दावत दी, कहा उनको कि कुरान अल्लाह का कलाम है। इतनी सारी गलत फहमियां इस्लाम के ताल्लुक से हैं, इतनी सारी बुराइयां दिलों में पाल लिए गई गैर मुसलमान, कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं कहते, अल्लाह पर तोहमत बांधते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं। मैं पूछती हूँ, हमें से कितनों ने जाकर दावत दी, कहा देखो ये गलत फहमियों को तो दूर कर दो, कितने मुसलमानों की इस्लाह की। हम आपस के रिलेशन खराब नहीं करना चाहते, हमारी अगर कोई रिश्तेदारों में कोई है जो हिजाब नहीं करती, जो बिदतों में है, कोई बुराई आपको खुले तौर पर दिखता है कि बुराई हो रही है, आप इस्लाह नहीं करते, क्यों, हिकमत, हिकमत यह है कि उनको जाकर नहीं बताओ कि यह गलत है, बता देंगे मसला हो जाएगा, बच्ची के ससुराल का मसला है, बच्ची का मसला है,
खुद का मसला है, शौहर छोड़ देंगे। हर कोई बीवी आसिया अलैहि सलाम नहीं है, हर कोई सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा नहीं है हमें से, लेकिन अल्लाह ने कहा कि इनकी ही इबादत करो, इनके ही नक्शे कदम पर चलो। तो फजूर की बात हुई, यानी जो बुराई का जो टैलेंट, अल्लाह ने टैलेंट नहीं कहेंगे, हम कहेंगे कि जो अल्लाह ने नेकी की खूबी दी है, बुराई करने की भी एक सलाहियत अल्लाह ने दी है। फजूर किसको कहते हैं आप जानते हैं, अल्लाह ने क्या कहा, फजूर भी दिया अल्लाह ने, तखवा भी दिया है। फजूर क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फाजिर यानी वो शख्स जो फजूर करता है, फजूर उसकी नफ्स में है। मोमिन वो शख्स है जब वो कोई बुराई करता है, फजर की नमाज छूट गई, हिजाब करने में थोड़ी कोताही हो गई, या फिर कुरान पढ़ने में कोई कोताही हो गई, इस्लाम के काम में हिस्सा लेने में कोई कोताही हो गई, हर हिसाब से कोई छोटे से छोटा गुनाह हो जाए मोमिन से, या बड़े से बड़ा गुनाह हो जाए, मोमिन के लिए वो एक बहुत बड़े पहाड़ की मानिंद होता है। हमारे यहाँ हमारी औलाद नमाज छोड़ दे, हम नमाज छोड़ दे, हमको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, खाना तीन टाइम हो रहा है, घर चल रहा है, बस थोड़ा सोना आप जमा कर लीजिए, दावतें कर लीजिए, जाती घर की कोशिश कर लीजिए, बच्चे बड़े सेटल हो जाए। ये हमारा आज की साइकोलॉजी है, मोमिन की साइकोलॉजी क्या, मोमिन बनना चाहते हैं, मोमिन की साइकोलॉजी क्या है, एक छोटा उससे गुना हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बहुत बड़े पहाड़ की मानिंद वो डरता है उस बुराई से। हदीस में आता है कि वो इतना बड़ा पहाड़ उसको लगता है गुना, डरता है कि वो पहाड़ उस पर गिर ना जाए। और फाजिर कौन है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फाजिर वो शख्स है कि जब वो गुनाह करता है इस कदर आसानी से उस गुनाह को लेता है जैसे कि आपके नाक पर मक्खी बैठी और उसको हकाल देते हैं, उतनी आसानी से गुनाह। देखिए गीबत, चुगली, इसराफ, हर किस्म की बुराई हम में से अगर कोई करता है, हमको कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि बुराई हो रही है, ठीक है आगे बढ़ते रहेंगे, आखिरत जब देख लेंगे, नऊज बिल्ला। फिर इसी तरीके से एक मखसूस नेकी के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस में फरमाया कि जो शख्स सच्चाई को पकड़ लेता है, इन्नस्सिद्क़ इलल जन्ना, वो शख्स जन्नत में दाखिल हो जाता है। और फाजिर वो शख्स है वो झूठ को पकड़ लेता है, दिन रात झूठ बोलता है, इतना झूठ बोलता है यहां तक कि अल्लाह के पास वो झूठा लिख दिया जाता है, और ये झूठ उसको जहन्नम में लेकर जाएगा। गौर कर लीजिए हम कितना झूठ बोल रहे हैं, कितना सच बोल रहे हैं, कितना दो मुंह वाले जो चेहरे होते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में जिक्र किया, दो मुंह वाले चेहरे, हम दूसरे लोगों के सामने एक चेहरा पेश करते हैं, अकेले में एक चेहरा होता है, या दूसरे लोगों के सामने एक चेहरा होता है, गीबत वही है, सामने आएंगे तो कुछ नहीं कहेंगे हम, सलाम अलैक अच्छी होगी हमारी, पीछे अपने रिश्तेदारों में बात करेंगे, अरे वही थी, ऐसा हुआ था, वैसा हुआ था, ये बड़ी आम बात है हमारे अंदर, तो अल्लाह इसको हमसे दूर कर दीजिए, आमीन। फजूर के बारे में बात हुई, अब तखवा क्या है, क्योंकि अब बुराई क्या है हमको मालूम हो चुकी है, अब तखवा क्या है वो भी जान लेते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने कहा, कई आयतों पर सहाबा सहाबियात गौर फिक्र कर रहे हैं, तदब्बुर कर रहे हैं, अल्लाह ने इसी आयत में कहा फअलहमा फुजूरहा व तखवाहा, अल्लाह ने फुजूर भी दिया है, तखवा भी दिया है, कद अफलाह मन ज़क्काहा, कामयाब वो हो गया जिसने तज़किया किया, जिसने पाकी अख्तियार कर ली, कैसे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंसान जो अपनी नफ्स को खुला छोड़ देता है, क्या कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इंसान जो अपनी नफ्स को खुला छोड़ देता है वो नफ्स उसको बुराई की तरफ आमादा कर देती है, और जो शख्स अपनी नफ्स को काबू में रखता है, तज़किया कर लेता है, कद अफलाह मन ज़क्का, वो शख्स कामयाब हो गया। तो आप देखिए तखवा होना है ताकि हम, ये तज़किया हो हमारा, तखवा क्या है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया तो कहा तखवा यहां है दिल की तरफ बताया, तखवा कहां पर है, हमारे दिल में है। यह हदीस हो सकता है हम सबको मालूम है, लेकिन हमारे यहां थोड़े ऐसे भी हजरात मौजूद है हमारे माहौल में, जहां जब कहा जाता है कि ये नेकी कर लो, हिजाब कर लो, इस तरह स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट ना करो, हिस्सा ना लो, जहां आप आधे कपड़े पहन रही हैं, पहन रहे हो, दाढ़ी नहीं रख रहे हो, मर्दों से कहा गया, क्योंकि कहा क्या कहते हैं, और आमतौर पर भी हमारी कई मुसलमान बहनें फेसबुक, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर अपनी बेहिजाब जो तस्वीरें डाल देती हैं, या अगर कहीं खाने को चले जाते कि कभी खाने का मौका ना मिला हो, कई रेस्टोरेंट में चले गए वहां के फोटोज आपको फेसबुक पर मिल जाएंगे, कई घूमने चले गए वहां के फोटोज आपको फेसबुक पर मिल जाएंगे। तो हर हिसाब से जब एक चीज बता दी गई है कि हिजाब इतना अहम हिस्सा है इस्लाम में, तो हमारे कई ऐसे बहने हैं, भाई हैं, जो कहते हैं कि देखो तखवा यहां है, मुझे जाहिर करने की जरूरत नहीं है। हो सकता है आपने नहीं सुना, लेकिन है थोड़े लोग ऐसे बोलने वाले। शेख हुसैन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि जो शख्स कहता है कि तखवा यहां है, जाहिर की बात करने की बात आई तो कहेंगे कि नहीं यहां है, ये काफी है। अल्लाह ने जो कुरान नाजिल की है वो तखवा को जाहिर करने की है। तखवा है नमाजें नहीं है, तखवा है हिजाब नहीं है, तखवा है दीन की दावत दूसरों को फैलाने का जज्बा नहीं है, जस्तुजू नहीं है, कोशिश नहीं है, ये तखवा नहीं हो सकता। तखवा कैसे आएगा, अल्लाह ने कुरान में बेशुमार आयतों में बताया, सूरह बकरा की पहली 5 आयतों में, तखवा वाले कौन है, जो नमाज पढ़ते हैं, ज़कात देते हैं, जो अल्लाह ने दिया उसमें से खर्च करते हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं,
سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 میں اللہ نے کہا کہ سب سے بہتر تم میں سے وہ ہے جس کے پاس تقویٰ ہے. سورہ مومنون کی پہلی 11 آیتیں پڑھ لیجئے. اللہ نے کہا مومن کون سے؟ جو اللہ سے ڈرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ انفال کی آیت نمبر 2 میں کیا کہا؟ مومن کی صفت یہ ہے کہ جب اللہ کا نام لیا جائے تو ان کا دل خوف میں آ جاتا ہے. خوف کیسا خوف؟ تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ جو یہاں پر ہے, آپ برائی سے بچو اور ڈر یہ رکھو کہ اے اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے دوزخ سے بچا دے. برائی سے بچتے جاؤ, جہنم سے دور ہونے کی کوشش کرتے جاؤ. فاجر کیسا ہوتا ہے؟ چار نیکی کر لی, ختم, جنت اب میری ہے. متقی کون ہے؟ نیکی پر نیکی کرتا ہے, ڈرتا ہے کہیں مجھے اللہ جہنم میں نہ ڈال دے, اللہ مجھے جنت دے دیجیے. خوب اللہ سے توبہ کرتا ہے, خوب نیکیاں کرتا ہے. یہی تو مثال ہمارے صحابہ صحابیات کی. اسی اعتبار سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے کیا کیا؟ قد افلح من زکاہا, وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنی نفس کا تزکیہ کیا. کیسے کریں گے؟ اس قرآن سے کریں گے. اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 151 میں کیا کہا؟ اس کتاب کی تلاوت کرو, اپنا تزکیہ کرو. یہ تلاوت کرو گے, اس پر عمل کرو گے, تمہارا تزکیہ ہوگا. علم حاصل کرو اس قرآن سے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور علم حاصل کرو اس قرآن سے اور حکمہ سے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے. تو آج ہم یہ بہانہ نہیں دے سکتے, چاہے جو ہماری عمر ہو, چاہے جو ہماری مصروفیات ہو, کہ دیکھیے قرآن کا علم میرے پاس نہیں ہے تو میں آگے کیسے بڑھوں گی. یہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتے, یہ بہانہ ہم نہیں دے سکتے. اللہ نے کہا علم حاصل کرو اس قرآن سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تو یہ ہم میں سے ہر ایک پر یہ فرض ہے میری بہنوں کہ ہم سیکھیں. ایک آیت سے تو شروعات کیجیے, ایک آیت سے شروعات کیجیے, دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسی برکت دیں گے زندگی میں. پھر اللہ نے کیا کہا؟ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا, اور جو شخص نے اپنی نفس کا تزکیہ نہیں کیا, نفس کو پاک نہیں کیا, برائی سے اپنے آپ کو نہیں بچایا, وہ شخص برباد ہو گیا. تو یہ کتنی آیتیں ہوں گی؟ 6-8 آیتوں کے بارے میں ابھی ہم نے بات کی, 10 آیتوں کے بارے میں ہم نے بات کی. آیت نمبر 11 سے آیت نمبر 15 میں اللہ نے ایک مثال بتائی ہے. فَالْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَى, ہم کو یاد ہے اللہ نے نفس میں برائی اور اچھائی دو بھی چیزیں ہم کو بتا دی ہیں. مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 11 سے 15 میں دیتے ہیں. وَكَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا, اور ثمود نے اپنے رسول کو جھٹلایا اور وہ سرکشی میں پڑ گئے. ثمود کا واقعہ ہم نے پچھلے سورے میں ہم نے دیکھا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صالح علیہ السلام کو جب ثمود کے پاس بھیجا, قوم ثمود کے پاس بھیجا, اور ان کو ایک نشانی اللہ نے دی جو اونٹنی کی نشانی ہے, اونٹنی کو ہاتھ نہ لگا, اس کو پانی پینے دو. یہی 5 آیتوں میں اللہ نے اس آیتوں کے مفہوم میں کہا کہ جب ان کے رسول نے یعنی صالح علیہ السلام نے قوم ثمود سے کہا کہ جو اونٹنی اللہ کی ہے, یہ نشانی ہے اللہ کی, اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ, اس کو پانی پینے سے نہ روکو, ان لوگوں نے اللہ کے نبی یعنی اللہ کے رسول کو جھٹلا دیا اور وہ برباد ہو گئے. آخری آیت میں اللہ نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آخرت سے نہیں ڈرتے تھے. قوم ثمود کو اللہ نے ایک نشانی کے طور پر اونٹنی دی, اللہ نے یہ قرآن ہم کو نشانیوں کے طور پر دی ہے. تو اگر ہم ان نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں, اللہ کا ڈر یہ ہے, اللہ سے ڈر یہ ہے ہم کو کہ ہم پر بھی کوئی عذاب نہ آ جائے, اللہ ہماری حفاظت کرے. اس سورے پر اگر ہم غور کریں میری بہنوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نفس کے بارے میں کہا ہے, ہماری یہ جو مرضی کے بارے میں کہا ہے, اس کے اوپر چند اہم باتیں اور وضاحت کرنا چاہتی ہوں. اللہ کے پیارے ایک رسول موسیٰ علیہ السلام ہیں. موسیٰ علیہ السلام 5 عظیم رسولوں میں سے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کیا دعا مانگی؟ اے اللہ سبحانہ تعالیٰ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. ہم سب یہ بات جانتے ہیں, سورہ اعراف سورہ نمبر 7 143 میں آیا ہے. اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ سبحانہ تعالیٰ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اتنی چاہت اللہ سے, اللہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کیا کہا؟ لن ترانی یا موسیٰ, اے موسیٰ مجھے نہیں دیکھ سکتے, وہ طاقت نہیں ہے تم میں. ہم سب کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ نے قرآن میں کیا کہا؟ کوئی نگاہ اللہ کو نہیں دیکھ سکتی, بلکہ جنت وہ جگہ جہاں اللہ قوت دے دیں گے اور تم اللہ کو دیکھ سکو گے. اللہ ہم کو ان میں سے کر دیجیے, آمین. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, میرا ایمان بڑھنا چاہیے, اللہ مجھے پلیز مجھے آپ کو دیکھنا ہے. اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر وہ جو پہاڑ تم اپنے بازو دیکھتے ہو وہ اپنی جگہ پر رہے گا تو پھر تم مجھے دیکھ سکتے ہو. آیت میں آتا ہے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ پہاڑ کو ظاہر ہوئے, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہماری جو چھوٹی انگلی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چھوٹی انگلی کی جو نوک ہوتی ہے اس قدر جب اللہ پہاڑ کو ظاہر ہوئے, پہاڑ اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. یہ کوئی بھی ماجرا دیکھیں گے تو بے ہوش ہو جائیں گے, خوف طاری ہو جائے گا. اور جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام ہوش میں آئے, سورہ اعراف کی آیت نمبر 143 میں آتا ہے, موسیٰ علیہ السلام جیسے ہی ہوش میں آئے کہا سبحانکا, اے اللہ کی بڑائی میں بیان کرتا ہوں, وَتُوبْتُ إِلَيْكَ, اور اللہ میں آپ سے توبہ کرتا ہوں, وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ, میں مومنوں میں سے سب سے پہلا ہوں. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ آیت میں نے آپ سب کو کیوں سنائی, سورہ اعراف کی, جہاں موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے التجا کی کہ میں آپ کو دیکھنا ہے,
पहाड़ को जब अल्लाह उस कदर जाहिर हुए, पहाड़ रेजा रेजा हो गया, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए, और जैसे ही बेहोशी से उठे कहा, या अल्लाह सुबहान अल्लाह, अल्लाह आपकी बड़ाई बयान करता हूं, और अल्लाह मैं आपसे तौबा करता हूं, मैं पूछती हूं क्या मूसा अलैहिस्सलाम ने कोई गुनाह किया था? अल्लाह से इल्तिजा की, इतनी बड़ी चीज हो गई, अल्लाह से तौबा मांगी। हमको अपने आप से सवाल करना चाहिए कि हम होश में कब आएंगे, हम होश में कब आएंगे मेरी बहनों, कब अल्लाह से तौबा करेंगे, कब अपने गुनाहों से माफी मांगेंगे, और कब सही रास्ते पर चलने की पूरी कोशिश करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहयात थे, एक जुहैना नामी एक जो कबीला है वहां की एक औरत, एक सहाबिया हमारी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहने लगी, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे जिना हो गया। जिना छोटा गुनाह है, बड़ा गुनाह है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अपनी इद्दत पूरी कर करो, यानी अब जिना हो गया तो ठीक है, भिजा दिया, पहले भिजा दिया, इद्दत नहीं, पहले भिजा दिया। साहबिया फिर से आई, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे जो जिना हो गया, अब मैं हमल से हूं, प्रेग्नेंट हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ अपने हमल को पहले पूरा कर लो। 9 महीने गुजरे, बच्चा पैदा हो गया। साहबिया फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं, कहती हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने कहा बच्चा पैदा जब हो जाएगा जब आ जाना, फिर अपने गुनाह को इजहार किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, या बच्चे को जो दूध पिलाने का जो वक्त है 2 साल, बच्चे को दूध पिलाओ। 2 साल उस सहाबिया ने अपने औलाद को दूध पिलाया, और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर खड़ी हो गई और कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने कहा था 2 साल बच्चे को दूध पिलाओ, बच्चा खाने के भी लायक हो गया, मैंने वो भी कोशिश कर ली, तो मैं फिर आपके सामने हाजिर हूं। आप जानते हैं वाकया क्यों सुना रही हूं मैं? ये हमारी प्यारी सहाबिया जो इस्लाम में जिना पर रजम का जो हुक्म है, रजम क्या है? जो पत्थर मारकर जो जानी यानी जो जिना कर लेते हैं उनको जो मार दिया जाता है, वो उनको मौत के घात उतार दिया जाता है, ये सहाबिया को वो जो सजा है वो उनको प्यारी है, बरखिलाफ उस आखिरत के अजाब के। आखिरत में नहीं, यहीं पर जो हो जाए यहीं हो जाए। सहाबिया फिर आई, और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजम का हुक्म दिया, हमारे एक सहाबी, जब सहाबिया जब पत्थर मार रहे हैं, खून का एक छींटा जब एक सहाबी पे पड़ा, सहाबी ने बड़े ही कराइये से खून के छींटे को पोंछा और कहा कि देखो किसका खून मेरे ऊपर आ गया, कैसी औरत है, इसने तो इतनी बड़ी हरकत की, जिना कर लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, ऐ मेरे प्यारे सहाबी, अगर इस औरत की माफी, इस औरत की मगफिरत मैं मदीने वालों के 70 लोगों में बांट दूं तो अल्लाह उनको माफ कर देंगे। आज उसने इतनी प्यारी अल्लाह से मगफिरत मांगी है। तो बोलने का मतलब क्या है? आखिरी आयत में जब अल्लाह ने सूरह शम्स में कहा कि ये लोग आखिरत के बारे में कुछ तवज्जो ही नहीं रखते, आखिरत के बारे में सोचते ही नहीं, हमारे सहाबा सहाबियत का ये जज्बा था कि जो हो दुनिया में हमको माफी मिल जाए, हमको जहन्नम नहीं चाहिए। इसी तरीके से ये जो नफ्स हमारी है मेरी बहनों, जो हमको बुराई की तरफ लेकर जाती है, अच्छाई की तरफ भी लेकर जाती है, ये हमारा जो इख्तियार है, हम तकदीर का बहाना देकर अपनी नफ्स को जो दिल में आया नहीं कर सकते। कहीं हमारी ऐसी बहनें, कहीं हमारे ऐसे भाई हैं, जब कहा जाता है कि नेकी कर रहे हो, देखो तकदीर में लिखा होगा तो मैं कर लूंगी। हमारे इन प्यारे भाइयों से और बहनों से हमको कहना चाहिए, और अगर ये वसवसा हमारे दिल में आ रहा है तो हमको ये बात बिल्कुल वाज़ह होनी चाहिए, तकदीर वो है जो अल्लाह ने लिख दिए, बेशक अल्लाह को मालूम है कि आप सही चूज करेंगे या गलत चूज करेंगे, सही रास्ते को अपनाएंगे या गलत रास्ते को अपनाएंगे, तकदीर के हिसाब से आप काम नहीं कर रहे हैं, जो आप करेंगे वो अल्लाह ने तकदीर में पहले से लिख दिया है, इस बात को वाज़ह करना चाहिए। और देखिए, जो हमसे इतने गुनाह हो जाते हैं, हम इसके ऊपर टेंशन नहीं लेते, हम आम हमारी जिंदगी के हिसाब से टेंशन लेते हैं, अल्लाह इतने प्यारे, इतने रहमान रहीम है। सोचिए सूरह जुमर, सूरह नंबर 39 आयत नंबर 53 में अल्लाह ने क्या कहा, आप जानते हैं? अल्लाह ने कहा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम, कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम, ऐ मेरे बंदे जिसने अपने नफ्स पर बहुत जुल्म किया, इसराफ किया, इतने गुनाह किए कि अपने जुल्म पर, अपने नफ्स पर तूने इतना ज्यादा जुल्म कर दिया। देखिए, एक छोटा बच्चा है, हम देखते हैं चाइल्ड लेबर के इतने सारे केसेस होते हैं, छोटे छोटे बच्चों को, 4 साल 10 साल 12 साल के बच्चों को घर में जो कामकाज के लिए रख लिया जाता है नौकरों के तौर पर, उनको मारा जाता है, पीटा जाता है, इतना जुल्म कर दिया जाता है। आखिरत का डर नहीं, इसलिए तो हम कर रहे हैं सब, हमारी खुद बहनें कर रही हैं, भाई कर रहे हैं, तो क्या कि इतना जुल्म हम जब दूसरों पर कर रहे हैं, अपने आप पर उस कदर इससे ज्यादा जुल्म हम कर रहे हैं, इतना ज्यादा जुल्म कर दिया। अल्लाह ने क्या कहा कुरान में, असरफू अला अनफुसिहिम, अपने आप पर इतने गुनाहों का बोझ डाल दिया है अपनी नफ्स पर। देखिए अल्लाह का प्यारा अंदाज, अगर कोई क्रिमिनल है, कोई जालिम है, उसको हम कैसे एड्रेस करेंगे? ऐ जालिम कहेंगे, हमने इतने गुनाह किए। अल्लाह ने ये नहीं कहा, ऐ वो मेरे बंदे जिसने इतने गुनाह किए, ऐ वो गुनहगार बंदे ने कहा, अल्लाह ने क्या कहा, कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, ऐ मेरे बंदे जिसने अपनी नफ्स पर इतना जुल्म कर दिया। होता है कई गुनाहों का बोझ है हमारे सर पर, पहाड़ों का बोझ है। अल्लाह ने क्या कहा, ला तखनतु मिन रहमतिल्लाह, मेरी रहमत से मायूस मत हो, इन्नल्लाह यगफिरु ज़ुनूब जमीया, मैं तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ कर दूंगा, बेशक मैं गफूर रहीम।
अल्लाह हमको माफ करे, हमारी जो नफ्स हमको जो बुराई की तरफ बार बार आमादा कर रही है, जो बुराई हम बार बार कर रहे हैं, अल्लाह हमको इसके ऊपर माफ कर दीजिए। और तौबा की शर्त क्या है इस्लाम में? अल्लाह ने सूरह निसा की आयत नंबर 16 और 17 में कहा है, अल्लाह उन लोगों की तौबा कबूल करते हैं जो जहालत में गुनाह कर देते हैं और फौरी अल्लाह से तौबा मांग लेते हैं, और अल्लाह ऐसे लोगों की तौबा कबूल नहीं करते। आयत नंबर 17 में अल्लाह ऐसे लोगों की तौबा कबूल नहीं करते जो पूरी जिंदगी नाफरमानियां बुराइयां करते जाते हैं, यहां तक जब मौत आ जाती कहते हैं कि मैं अल्लाह से माफी मांगता हूं या अल्लाह से माफी मांगती हूं। अल्लाह ऐसे लोगों में होने से हमको बचा दीजिए। और अल्लाह सुभान अल्लाह, हमारी जुबान जो हम बहुत आसानी से जिसके चाहे उसके बारे में तोहमत बांध देते हैं, गीबत कर देते हैं, चुगली कर देते हैं, वही जुबान से अल्लाह का जिक्र करने के बजाय हम फिल्मों के बारे में, गानों के बारे में ये बातें करते हैं, अल्लाह हमारी इससे हिफाजत फरमा दीजिए। पिछले सूरे में, सूरे बलद में जब हमने पढ़ा, अल्लाह ने क्या कहा, कसम है शहर मक्का की, ला उक्सिमु बिहादल बलद, हमने पढ़ा। काबा हम सबके लिए कितना अहम है, हम सबको मालूम है काबे की हम बहुत ज्यादा अहमियत रखते हैं इस्लाम में। YouTube पर हम हो सकता है कई बार वीडियोस भी देखे होंगे किस तरह गलाफ चढ़ाया जा रहा है काबे को, बड़ा प्यारा मंदिर लगता है, बार बार देखने की कोशिश करते हैं, जब मौका मिले जाने की हमारी जुस्तजू होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे के सहन में ठहरे हैं, सहाबी से पूछते हैं, ए मेरे सहाबी बताओ कि इस दुनिया में, इस कायनात में सबसे अजीम कौन सी चीज है, सबसे पाक कौन सी चीज है? क्या कहेंगे सहाबी? ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काबा सबसे प्यारी चीज है, सबसे अजीम चीज है, सबसे बाबरकत चीज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मुसलमान भाई या मुसलमान बहन की इज्जत इस काबे से ज्यादा अजमत वाली है। तो सोच लीजिए, जिस बहन के बारे में हम बुराई कर रहे हैं, जिस भाई के बारे में हम बुराई कर रहे हैं, पीठ पीछे कर रहे हैं, सामने तोहमत बांध रहे हैं, गंदे अल्फाज अपनी जुबान से निकाल रहे हैं, सोच लीजिए मुसलमान भाई या मुसलमान बहन की इज्जत काबे से बढ़कर है। तो अपनी जुबान की हिफाजत करना है हमको, अपने दिल को, अपनी नफ्स को माशाल्लाह अच्छाई की तरफ लेकर जाना है हर बार, नमाजों की पाबंदी करना है, खूब ज़कात देना है, सूद खूब सदखात देना है, सूद से बचना है, हिजाब करना है, दूसरों को हिजाब करने पर आमादा करना है। ये तमाम चीज़ें हमको, जिस तरह अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था, उमर रजी अल्लाह तआला ने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था, सुमैया रजी अल्लाह तआला ने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था, तमाम सहाबा सहाबियात ने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था, जैसे ही एक आयत सुनते, जैसे ही प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल सुनते, अमल करके दिखाते, दूसरों को अमल करने की दावत देते। अल्लाह हमको उनमें से बना दीजिए, उनके जैसा अमल करने वालों में से बना दीजिए। आमीन या रब्बुल आलमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।